अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक अनदर व्लॉग। अच्छा जी, आज फिर हम आए हैं ग्लोबल विलेज। आज नहीं कल की जो है ना बारिश हो रही है, तो मौसम तो प्यारे ही प्यारा है और आए भी ग्लोबल विलेज है। तो आज थोड़ा सा स्पेशल व्लॉग है, व्लॉग को देखते रहिएगा। कराते हैं आपको ग्लोबल विलेज के साथ। अच्छा जी, इधर रात से बारिश हो रही है। मौसम जो है ना ठंडा ठंडा बहुत प्यारा है। और ग्लोबल विलेज भी जो है ना कभी नहीं जा रहा था, कभी नहीं। कई इधर अगर तो बारिश जैसे रात को हो रही थी, अगर वैसे हो रही हो तो फिर ग्लोबल विलेज नहीं आ सकते। तो मौसम तो बारिश वाला है, लेकिन ये बारिश कोई नहीं है। और रश भी काफ़ी ज़्यादा, रश की वजह है तो वीडियो देखते रहें तो पता चल जाएगा। बंदू कहाँ से खाना खाया, खाना ख़त्म कर लिया, फिर आ रहा है वीडियो बनानी है। चल कोई, आज मौसम बहुत प्यारा है। अभी थोड़ी देर खाना खाते वक्त बारिश हुई है, खाना अभी ख़त्म नहीं किया। मैं बारिश बन भी कभी हो रही है कभी नहीं, तो और मौसम बाकी आज पैसे पूरे करने वाला मौसम बहुत प्यारा है। जी, इस वक्त हम अभी घूम रहे हैं चाइना में। चाइना का इन्होंने एरिया बनाया, इधर फिर भी कम है, तो मुझे लगता है मेरी आवाज़ रिकॉर्ड तो हो रही होगी। चाइना में घूमते घूमते बारिश आ गई है, तभी घूम रहे हैं, फिर रहे हैं। आपको भी पैक करते रहे। चाइना से निकल गए हैं, अब पता नहीं किधर जाने लगे हैं। आप चाइना वालों ने क्या क्या बना के रखा है। चाइना हाय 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 हाय
देखने का। अभी हम घूम रहे हैं यमन में, चाइना पहले घूमने हैं, एक दो जगह और घूमना है लेकिन मुझे घूमना है। अब यमन में घूम रहे हैं। यमन वालों ने हर तरफ शहर दिया, उस तरह की रिलेटेड चीज़ें लगाई गई है। मतलब घूमने का शौक है ना, वो ग्लोबल विलेज आ गया। हर तरह का हमें कितने मुल्क है जो घूम सकता है। अच्छा यमन में शायद और एक ये चीज़ें आती, ये बोल लगा है दो चीज़ें, शायद और ये आर्टिफिशियल, ये बहुत चीज़ें लगाई तो फिर शायद तो फिर वही। super talented singers from Indian Idol